तो गाइस ये है गोवो 910 जो कि डॉल्बी इनका शायद फर्स्ट 2.1 डॉल्बी साउंड बार है। एंड ये जो है भाई मैंने परचेज नहीं करा, पहले बता रहा हूँ। ये मेरे को दिया है मेरे सब्सक्राइबर ने सिर्फ वीडियो बनाने के लिए। तो सब्सक्राइबर के लिए एक शाउट आउट, इधर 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 टाइप करता हूँ मैं, ठीक है। तो सब्सक्राइबर का नाम है इंसानी सांप, जिनका असली नाम है नमन। तो थैंक यू नमन। अगर हम इस साउंड बार की बात करें तो ये आता है अंडर 10,000 डॉल्बी सपोर्ट के साथ, 2.1 240 वॉट्स, और डिजाइन इनका सेम ही है। बिल्ड क्वालिटी देखो इनकी हमेशा से अच्छी रही है, साउंड डिजाइन भी इनका अच्छा रहा है। 960 को छोड़ के जो कि बहुत ही घटिया साउंड बार है, उसको तो भाई हाथ जोड़ लिया मैंने तो सोच लिया भाई मैं चाहता हूँ एक भी बंदा ने खरीदो उसको। जिसने वीडियो नहीं देखी आई बटन में देख लेना, ऊपर जाके इधर इधर कहीं ना कहीं तो होगा। इसका प्राइसिंग है जो कभी 8,000, कभी 8,999, कभी 9,999। तो इसमें ऐसा भी कुछ हो रहा है, बार बार ऊपर नीचे करे जा रहे हैं प्राइस। कंपनी वाले थोड़े बौखलाए हुए अभी। अब क्या यार, देखो इसमें कुछ ज्यादा बताने लायक है नहीं। 240 वॉट्स का है, डिजाइन सेम है। अब आगे जो ऑडियो सैंपल्स आ रहे हैं आप उनको एंजॉय करना। साउंड टेस्ट स्टार्ट करने से पहले बोलना चाहूंगा वीडियो को लाइक करें, डबल लाइक करें भाई, डबल डबल नहीं, डबल लाइक नहीं, सिंगल लाइक करें, ठीक है। और कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब, ताकि भाई हमारे चैनल को सपोर्ट मिले। तो मिलते हैं दोस्तों साउंड टेस्ट में, और लास्ट में आपको मैं बताऊंगा लेना चाहिए इसको, नहीं लेना चाहिए। थैंक यू बोलना चाहूंगा मैं इंसानी सांप का, जिन्होंने मेरे को ये अपना साउंड बार दिखाया साउंड टेस्ट के लिए। भाई अगर वीडियो देख रहे हो तो कमेंट कर देना, मैं पिन कर दूंगा तुम्हारा कमेंट। तो स्टार्ट करते हैं अपना पहला गाना। मैं फुल बन्ना तू तारा सजना, कल्ला ते कवारा सजना, मिलना चाहूं दोबारा सजना, फेर ना ला दी तारा सजना, कावी ना बंद करा तू सामने। शैतान बुरे जने समझा था पैगाम, पहचान कैसे छोड़ा मैंने इन्हें हैरान, गुरुग्राम करा मैंने करा पूरा मैदान, गैर कानूनी करे काम बोले जयराम। कसम से भाई मजा आ गया ये साउंड बार सुन के, कि भाई ये वाला साउंड बार क्यों पसंद आया मेरे को। सेम साउंड भाई गोवो 970 जैसी साउंड है इसकी। यूं मान लो वो 5.1 है, ये 2.1 है, सेम साउंड सिग्नेचर है। आप इसको तो भाई खरीद सकते हो। 960 को जितना इग्नोर कर सकते हो भाई इग्नोर कर देना, उस पे तो भाई खरीदना मत, गलती कर दोगे बहुत बड़े वाली। मैंने आप सबके लिए वो रिव्यू बनाया है, वो आपको आई बटन दिख रहा होगा, देखो ऊपर राइट कॉर्नर में आई बटन पे देखो, वहां पर है। बढ़िया बेस है, लो बेस, मतलब बहुत प्यारी बेस है यार, मजा आ गया। क्या साउंड है इसकी। तक ये प्राइम वीडियो ओपन हो रहा है, आपको एक बात बताना भूल गया था मैं, जो 960 है उस पे तो ना एक अजीब चीज हो रही थी, वो डॉल्बी डिजिटल वाला साउंड बार नहीं है, लेकिन उसमें फिर भी डॉल्बी कंटेंट चल रहा था। मतलब इस मेरे को टीवी में बाईपास या पीसीएम सेट नहीं करना पड़ा, वो तब भी चला ही रहा था, हर प्लेटफॉर्म पे उसका चल रहा था। तो वो साउंड बार भाई कुछ गड़बड़ साउंड बार है, उसको बिल्कुल मत खरीदना। 960 है जो गोवो 960, उसको बिल्कुल मत खरीदना। திடீர்னு புலியா மாறுவாங்க.
relax. Your adrenaline's spiking. Because he's not all right. No. Should we bow? Or show our bellies? Victor? Victor, no! Victor! Close the door! की साउंड बहुत अच्छी है, कानों में नहीं चुभ रही, गुड। सैमसंग से कंपेयर नहीं, सैमसंग से कंपेयर करना तो यार थोड़ा ज़्यादा ही वो हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा साउंड बार है, खरीद लो भाई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो जल्दी। The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. I could show you how. I could show you how to fight I could show you how to तो भाई Govo 9 Now I slide away, I hear you say you're sorry.